لبيك اللهم لبيك لبيك لا. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال تبارك وتعالى: وأتم الحج والعمرة لله. وقال صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عمرہ کے بارے میں اس کی فضیلت اور آسان طریقے کے لیے حکم دیا گیا ہے کہ آج اس پر بات کی جائے. حضرات، عمرہ ایک چھوٹا حج ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا واتم الحج والعمرۃ للہ، اس کو حج اصغر بھی کہا گیا ہے. اور اس عبادت کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خالص اللہ ہی کے لیے کرو. اور سرکار کا فرمان ہے کہ ایک عمرہ سے دوسرا عمرہ جو ہے اس کے درمیان کے گناہوں کا کفارہ ہے، لہذا کثرت سے جو ہے عمرے کرتے رہیں تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو معاف کرتا رہے. عمرے میں دو فرائض ہیں اور دو واجبات ہیں. دو فرائض یہ ہیں: نیت کے ساتھ احرام کا باندھنا میقات سے پہلے، اور دوسرا فرض ہے خانہ کعبہ کا طواف کرنا سات چکروں کے ساتھ. اور دو واجبات میں سے پہلا واجب ہے صفا و مروہ کے درمیان سات چکروں سے سعی کرنا ہے، اور دوسرا واجب حلق یا قصر کروانا. چار چیزیں ہو گئیں، دو فرائض اور دو واجبات: نیت کے ساتھ احرام، خانہ کعبہ کا سات چکروں کے ساتھ طواف، دو فرض. اور واجبات میں سے پہلا واجب صفا اور مروہ کے درمیان میں سعی سات چکروں کے ساتھ، اور دوسرا واجب حلق یا قصر کرنا. حلق مرد حضرات کرائیں گے اور فضیلت ہے، اگر نہ کرا سکیں تو قصر کر سکتے ہیں. عورتوں کے جو ہے دو پر بال کاٹے جائیں گے. نیت ہر عبادت میں ضرورت ہے، اسی طرح جو ہے عمرے میں بھی نیت. لا عبادت بلا نیہ، کیونکہ بغیر نیت کے کوئی عبادت نہیں ہے. اور عمرہ خود ایک عبادت ہے، جس طرح نماز ہے اس طرح یہ بھی عبادت ہے. ہم جب گھر سے نکلنے کا ارادہ کریں گے تو میقات پر احرام باندھنا ہے، لیکن ہم اپنے گھر سے احرام باندھ کر کے نکلیں گے. احرام دراصل دو چادروں کا نام نہیں ہے. احرام ان چیزوں سے بچنا ہے جن چیزوں سے بچنے کا حکم اللہ تبارک و تعالی نے دیا ہے. مرد کے لیے جو ہے سلا ہوا کپڑا نہیں پہننا ہے، عورت سلا ہوا کپڑا پہن سکتی ہیں. اور مرد کے لیے سر کا ڈھانکنا منع ہے، عورت سر ڈھانکنے کی پابند ہے، بلکہ چہرہ بھی اس کو ڈھانکنا ہے. خوشبو مرد و عورت دونوں بھی نہیں لگا سکتے، ناخن حالت احرام میں نہیں کاٹ سکتے، بال نہیں کاٹ سکتے، حدود حرم میں شکار نہیں کیا جا سکتا. مرد و عورت میاں بیوی کا جو حلال رشتہ ازدواجیت ہے وہ اس کو ادا نہیں کیا جا سکتا. ان چیزوں سے بچنے کا نام ہی احرام ہے. جب آپ نیت کرتے ہیں نیت کے ساتھ ہی یہ ساری چیزیں لاگو ہو جاتی ہیں. آپ نے
احرام باندھنے سے پہلے غسل کرنا ہے، اچھی طرح ناخن کاٹنے ہیں اور سارے جسم کے غیر ضروری بال صاف کرنے ہیں، مرد و خاتون دونوں بھی۔ مرد حضرات دو چادریں باندھیں گے، ہم آخر میں اس کا طریقہ بتائیں گے کہ چادریں کس طرح باندھنی ہیں، اور اندر کپڑے نہیں پہنیں گے کوئی بھی سلے ہوئے، لیکن خواتین روزمرہ کے کپڑے پہنیں گی جس میں سارا ستر بال ڈھمپتے ہوں۔ جیسے ہی آپ نیت کریں گے کہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں، اللہ تو اسے قبول فرما، آسان فرما، اسی کے ساتھ میں تلبیہ پڑھنا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ دراصل اللہ تبارک و تعالی جب اعلان منادی لگوائے تھے ابراہیم علیہ السلام سے، اس کا جواب ہے کہ اے اللہ حاضر ہوں، میں حاضر ہوں۔ جب سے آپ احرام باندھیں گے مکہ المکرمہ حرم شریف پہنچنے تک تلبیہ پڑھتے رہنا ہے، تلبیہ پڑھنے سے دل کی صفائی ہوتی ہے۔ جیسے ہی آپ حرم میں داخل ہو جائیں گے آپ کو تلبیہ روک دینا ہے۔ اچھا، آپ کا پہلا فرض ہو گیا، دوسرا جو فرض ہے طواف والا، اس کو آپ شروع کریں گے خانہ کعبہ میں ملتزم سے پہلے ایک رکن پر، حجر اسود نصب ہے، وہاں سے آپ اس کو جو ہے شروع کریں گے۔ اب تو جن حالات میں ہیں استلام حجر اسود کو بوسہ نہیں دیا جا سکتا، دو سال سے تقریباً جو ہے محصور ہے، اور آئندہ کب تک رہے گا اللہ عالم بالصواب۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ جو ہے جلد سے جلد جو ہے حجر اسود کا بوسہ نصیب کرے۔ تو ہم وہاں استلام کریں گے، استلام کے طریقہ کار یہ ہے کہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے حجر اسود کی طرف جو ہے اشارہ کرتے ہوئے بغیر آواز کے ایسا بوسہ لے لیں گے، بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد کہنے کے بعد پھر جو ہے ہم طواف شروع کریں گے۔ ہمارا بایاں کندھا جو ہے خانہ کعبہ کی طرف ہوگا اور دائیں کندھا جو ہے مسجد الحرام کی طرف رہے گا، وہ ہم بائیں طرف جو ہے خانہ کعبہ کو رکھ کر طواف شروع کریں گے۔ اثرائے طواف جو ہے کچھ بھی دعائیں پڑھی جا سکتی ہیں، کوئی مخصوص دعائیں نہیں ہیں، البتہ کیونکہ سارے آنے والے لوگ عجمی ہیں، عرب نہیں ہیں، ان کو دعائیں نہیں آتی، تو جو علماء نے پہلے چکر کی دعا، دوسرے چکر کی دعا اس طرح لکھی ہے، وہ کوئی مخصوص دعا نہیں ہے کہ چکر کی، صرف آپ کو چکریں یاد رہنا، اس غرض سے جو ہے وہ دعاؤں کو ترتیب دیا گیا ہے۔ اگر آپ کو یاد رہتا ہے تو جو ہے آپ کچھ بھی دعائیں کر سکتے ہیں، اذکار پڑھ سکتے ہیں۔ ہاں، اور اہم طواف کے دوران یہ ہے، رکن یمانی سے لے کر کے حجر اسود تک کا جو علاقہ ہے وہاں آپ نے ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ آپ نے پڑھنا ہے، وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین، یہ مسنون ہے۔ اس سے ہٹ کر کے جتنا علاقہ باقی ہے آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، دعائیں پڑھ سکتے ہیں، ذکر و اذکار کر سکتے ہیں، خالی، لیکن خالی نہیں چلنا، باتیں نہیں کرنا ہے۔ اور کیونکہ میں نے کہا تھا جو ہے یہ نماز ہی کی طرح عبادت ہے، تو طواف میں بغیر وضو کے طواف نہیں ہوتا، جب آپ طواف شروع کریں گے طواف حالت وضو میں آپ کو کرنی ہے۔ اگر کسی وجہ سے جو ہے آپ کا ان سات چکروں کے بیچ میں وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو جس چکر میں بھی ٹوٹا آپ نے باہر نکل کر کے وضو کرنا ہے، یا وہیں حرم میں نلکے وغیرہ ہیں تو کر کے واپس آنا، اور وہیں سے پھر آپ نے مکمل کرنا ہے، شروع سے پھر شروع نہیں کرنا، تیسری چکر میں ٹوٹو، چوتھی چکر میں ٹوٹو، لیکن آپ نے طواف وضو سے کرنا ہے۔ اچھا، اس کے بعد میں آپ کی چھٹی چکر پر یا ساتویں چکر میں آپ کو یہ شک گزرا کہ بھئی مجھے چھ چکر میرے ہوئے ہیں یا سات چکر ہوئے ہیں،
तो इसको क्या करना है, आप जिस तरह नमाज की हालत में आपको जो है 3 का 4 का खदशा होता है, उसी तरह यहाँ भी जो है कम का खदशा होगा, ज़्यादा का नहीं होता, 7 हुए की 8 हुए की का नहीं रहता, 6 हुए की 7 हुए की। तो लिहाजा एक चक्कर और कर लेना ताकि आपको यकीन हो जाए कि आपकी 7 चक्करें हो गई हैं, इस तरह आपका तवाफ ज़ाय नहीं होगा। जब आपकी 7 चक्करें मुकम्मल हो जाएंगी, हर चक्कर पर जब आप हजर अस्वद पर पहुँचते हैं बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह के इस्तलाम करके आगे बढ़ना, इस तरह के जो है जब आपका तवाफ मुकम्मल हो जाए इस्तलाम करके आप बाहर आएंगे तवाफ से, बैत मकाम इब्राहिम जो है उसके पास या उसके मुआजी और कहीं करीब में जहाँ जगह मिल जाए, जहाँ हरम के मुंतजमीन आपको नमाज़ पढ़ने के लिए जगह मुहैया करें, वहाँ आपने 2 रकात नमाज वाजिबुत्तवाफ़ पढ़नी है, वाजिबुत्तवाफ़ पढ़नी है। अच्छा, अब एक फ़र्क जो वाज़ह है मर्द हज़रात और ख़वातीन में, कि मर्द हज़रात तवाफ़ जब करेंगे तो तवाफ़ शुरू करते वक्त इस्तबा करना है, यानी कि इस दाने हाथ को इहराम के नीचे से लाकर ये कंधा बाहर रखना है और रमल करना है पहले 3 चक्करों में, लेकिन खातून को इस तरह का कोई अमल नहीं करना है, वो अपने स्काफ में ही रहेंगी और उनको पहलवानों वाली चलन भी नहीं चलना है। अब आपका यहाँ पर तवाफ मुकम्मल हो गया, 2 रकात नमाज आपने वाजिबुत्तवाफ़ पढ़ ली, इसके बाद में आप जी भर कर के जो है जमजम पिए और दुआएं करें। बाद रिवायात में आता है कि जब आप हरम में जाएं आपकी जब पहली नज़र ख़्वाबे-ए-काबा काबा पे पड़े तो दुआएं होती है, अल्लाह ताला जो है बड़े करीम हैं बड़े रहीम हैं, हर नज़र पे जो है आप जो है अल्लाह की तरफ ये इल्तिजा करते हुए मांगे, अल्लाह देने वाला है, अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, अता करने वाले हैं, बस मांगना शर्त है और मांगना यकीन के साथ जो मांगेगा अल्लाह उसको ज़रूर देने वाले हैं। यहाँ आपका तवाफ़ मुकम्मल हो गया, आपने यहाँ से निकल करके सई की तरफ जाना है, सफ़ा वल मरवा 2 पहाड़ियाँ हैं, ये दरअसल जो है बीबी हाजर अलैहा अस्सलाम की सुन्नत है, जो कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोड़ कर के गए थे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ, आपको तो जमजम की जो बुनियाद पड़ी हुई, बच्चे को प्यास लग रही थी तो जो है वो चश्मा जो है फूटा था और उसकी ही तलाश में बीबी हाजर अलैहा अस्सलाम जो है कभी सफ़ा की तरफ से चढ़ी, फिर वहाँ से निकल करके मरवा, इस तरह जब उनकी 7 चक्करें मुकम्मल हुई तो जो है उनको पानी का चश्मा पानी के फूलता हुआ जो है नज़र आया तो वो आ गईं। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमरह कर रहे थे पहली मरतबा तो आपने कहा कि जो है नबदउ कमा बदअ अल्लाह अव कमा कल अलैहि सल्लतु वसल्लम, हम भी वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से अल्लाह ने शुरू किया, क्योंकि जो अल्लाह ताला कुरान में जो फरमाते हैं इन्नस्सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैत वइतमर फला जुनाह अलैहि अन यतवफ बिहिमा वमन ततवअ खैरन फइन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। ये वो आयात हैं जो ख़ास हैं सफ़ा मरवा के लिए। हाँ, अगर हाजी जो है याद है आयात ये पढ़ सकता है तो ये आयात पढ़ते हुए सफ़ा की पहाड़ी पर चढ़ना है और वहाँ से जो है खाने काबा की तरफ रुख कर करके दुआ करनी है। हाँ, अच्छी खासी दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला मैंने अभी तवाफ़ किया, मेरे तवाफ़ को कबूल फरमा और अब मैं यहाँ से सही कर रहा हूँ, सफ़ा और मरवा के दरमियान में मैं 7 चक्करें लगा रहा हूँ, तो इसे कबूल फरमा और आसान फरमा। हाँ, फिर अब वहाँ से जो है आपने पहाड़ी से उतर करके जो है मरवा की तरफ जाना है। अब आप होंगे, आपके साथ बहन हैं, वालिदा हैं, बीवी हैं, तो बीच में जो है हरवला की एक शक्ल आती है, हरवला यानी कि तेज़ दौड़ना तेज़ चलने की एक शक्ल है जिसे मैलैन अखदरैन कहते हैं, वहाँ पर 2 ग्रीन लाइट्स उन्होंने लगा दी हैं, बल्कि लंबा सा ऐसा जंगला है उसमें पूरी ग्रीन लाइट्स है, उतनी जो जगह है
वहाँ पर जो है मर्द हजरात को जो है तेज़ दौड़ना है, रब्बिग़फ़िर वरहम वाफ़ वतकर्रम रब्बना इन्नका तअलमु मा ला नअलम अल्लाहुम्मा इन्नका अंतल अज़्ज़ुल अकरम, ये मखसूस कुछ दुआ है वहाँ पर पढ़ने की, ये मर्द हजरात को पढ़ना है। और औरतें जो है नहीं पढ़ेंगी, और अगर पढ़ती भी है तो तेज़ जाने की उनको ज़रूरत नहीं है। और सही में भी आपने ज़िक्र व अज़कार करना है, गैर ज़रूरी बातें नहीं करनी है जो कि इबादत को फासिद कर देती हैं, इबादत का जो खुशू है वो ख़त्म हो जाता है। हाँ, अगर कोई जो है फ़ोन आ जाए, कोई तलाश कर रहा है आपको, अगर फ़ोन करे तो आप उसमें जवाब दे दे सकते हैं कि ताकि वो परेशान ना हो, उसको कह सकते हैं रिसीव करके फ़ोन, हाँ मैं सही में हूँ, हमारी सही चल रही है, अम्मी साथ हैं, या जो भी आपसे पूछा जाए वो जवाब दे सकते हैं, लेकिन गैर ज़रूरी बातों का नहीं करना है। अच्छा, आप यहाँ से निकलते हुए मरवा की तरफ जाएंगे, मरवा पर एक चक्कर आपकी मुकम्मल होगी, फिर वहाँ से निकल करके वापस सफ़ा की तरफ आएंगे, तो गोया सफ़ा से मरवा जब गए आपकी एक चक्कर मुकम्मल हो गई, उसी तरह जो है दूसरी चक्कर सफ़ा पर, तीसरी मरवा, चौथी सफ़ा, पांचवी मरवा, छठी सफ़ा और सातवीं चक्कर जो है आपकी वो मरवा पर मुकम्मल हो जाएगी। अच्छा, अब यहाँ पर खदशा शक के बिछे हुए की साथ यहाँ है ही नहीं, क्योंकि आपकी सातवीं चक्कर कैसे भी जो है मरवा पे ही ख़त्म होने वाली है, और आप जैसे शुरू करते समय जो है सफ़ा की मरवा पहाड़ी पर आपने दुआ की थी, इसी तरह यहाँ पर जब आप सही ख़त्म करेंगे तो जो है आपने अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी है, उम्रे की कबूलियत की दुआ मांगनी है अल्लाह तबारक व तआला से, सही की कबूलियत की दुआ मांगनी। अच्छा, सही का क्या मतलब है? सही कहते हैं कोशिश को, दरअसल ये सही, ये कोशिश जो है बीबी हाजर अलैहिस्सलाम ने किया था, हूबहू उस वही नाम जो है रखा गया है। सही का मतलब है कोशिश करना, तलाश करना, उन्होंने भी जो है पानी की तलाश की थी, अल्लाह तबारक व तआला ने जो है इस्माईल अलैहिस्सलाम के कदमों से जो है अल्लाह ने जो है पानी को जमजम को जारी किया था। अब आप का उम्रा जो है मुकम्मल हो गया, लेकिन एक अमल बाकी है जो दूसरा वाजिब है। दो वाजिबात में से पहला वाजिब तो आपने सही मुकम्मल कर ली, अब दूसरा वाजिब है हलक या कसर। मर्द हजरात जो है वहाँ से निकल करके बाहर निकलेंगे या अपनी होटल को आ रहे हैं, रास्ते में बार्बर शॉप है, तो आपने सारे बाल जो हैं हलक करने हैं। अगर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है तीन मरतबा भी जो है हलक कराने वालों के लिए दुआ फरमाई है रहमत की, लेकिन चौथी मरतबा जो है कसर करने वालों को इजाज़त दी है, तो कसर भी करा सकते हैं। अच्छा, अब कसर का क्या मामला है? दो बाल यहाँ से निकाल लिए, दो बाल यहाँ से निकाल लिए, वो किसी के नज़दीक भी जायज़ नहीं है। पूरे सर के चौथाई हिस्से के बाल निकलना है आपके, 1/4 आपके पूरे सर के बाल निकलना है। अगर आप कुछ कुर्बान कर ही नहीं सकते तो उम्रा क्यों कर रहे हैं? अगर आपके पास बाल अजीज़ हैं तो आपने उम्रा करने का कष्ट ही क्यों किया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की अहमियत अगर आपके पास नहीं है तो भाई ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मैंने बारहा देखा है वहाँ पर कई हजरात जो है दो बाल यहाँ से निकालते हैं, दो बाल यहाँ से निकालते हैं, दो बाल यहाँ से निकालते हैं, जबकि वो किसी भी इमाम के नज़दीक कसर की तारीफ़ में नहीं है। कसर की तारीफ़ में युख़ मिन जमी रस, सर के पूरे बालों से जो है ना बाल निकलने का हुक्म है, वो भी जितने बाल हैं कम से कम जो है चौथाई हिस्से से ज़्यादा आपके बाल निकलना है। अच्छा, जब आपने बाल निकाल लिया है तो आप अपने महरम के, आप जिसके महरम हैं, वालदा हैं, बीवी है, बहन है, बेटी है, उनके बाल आप काट सकते हैं।
आपके बाल निकालने से पहले नहीं काट सकते, आप जब निकाल लेंगे, आप जब जो है हलाल हो जाएंगे उसके बाद जो है आप उनके बाल काटेंगे। क्या करना है, उनकी जो चोटी है, चोटी के बालों को लेकर के ये आपकी जो उंगली है उस पर एक फेरी या दो फेरी आपने फेरनी है, या एक फेरी लग जाए बस है तो उसको आपने काट देना है। यहाँ आपका उमरा मुकम्मल हुआ और यहाँ पर जो एहराम की पाबंदियाँ थी आप पर कि खुशबू नहीं लगाना, बाल का नहीं काटना, नाखून का नहीं काटना, हुदूद हरम में शिकार का नहीं करना, आपके ऊपर जो बीवी हलाल थी वो हक ज़ौजियत आप अदा नहीं कर सकते थे, लेकिन अब यहाँ पे जो है आप हलाल हो चुके हैं, यहाँ सारी चीज़ें भी आपके लिए हलाल है। नहा धोने के बाद आप जो है सिले हुए कपड़े पहन सकते हैं, अतर खुशबू लगा सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से जो है दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला जो है हमारे सफ़रों को कबूल फरमाएँ, आसान फरमाएँ और बार बार अल्लाह के घर को जाने की कोशिश सही करने वाला बनाए, क्योंकि अल्लाह ताला उसी को बुलाते हैं जो कोशिश करना चाहता है, जिसके अंदर चाहत होती है, जिसके अंदर चाहत नहीं है ज़बरदस्ती को अल्लाह ताला नहीं बुलाते। हमेशा जो है दिल में रहे, अल्लाह ताला रास्ते बनाएंगे। अल्लाह ताला से दुआएं कि अल्लाह तबारक व तआला जो है हमारी इबादतों को कबूल फरमाएँ और बार बार जो है खाने काबा की जो है ज़ियारत नसीब फरमाएँ। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। इकराम, ये थे जनाब सैयद शाह मौलाना सैयद शाह इफ्तिखारुद्दीन खादरी साहब मक्की, जो आम फहम अंदाज़ में उम्र का तरीक़ा बता रहे थे। बेहद शुक्रिया।